चंपा देखो मेरी ताकत। याहू! ओजू भाई कहाँ हो तुम? अरे चलो गेम का टाइम हो गया। अरे इसे मारो, इधर जाओ इधर जाओ। या तुझे एक बात पता है, चंपा को जब भी नूडल्स बनाने बोलता हूँ वो मारती है मुझे, लेकिन मैं तो खरीद के खा सकता आज बताती हूँ इस कुत्ते को। मैंने कहा ना तू नीचे जल्दी आ। नहीं तुम मारोगी। तूने मेरी ताकत देखी कहाँ है? चंपा रुक जाओ प्लीज। आज इस पेड़ को काट के तेरी दसों दिशा सब बदल दूंगा। नहीं चंपा रुक जाओ, मैं आ रहा हूँ।